एक मोटा हाथी घूमने गया, मकड़ी के जाल में वो जाके वो फंसा। अरे छोटी, तुम गाना क्यों गा रही हो? मैं गाना इसलिए गा रही हूँ क्योंकि आज का क्राफ्ट हमारा हाथी के ऊपर है। हाथी के ऊपर? क्या वो इजी है? बहुत इजी। तो चलो बनाते हैं। सबसे पहले हमने एक हाथी का कटआउट लिया है, उसके बाद उसको येलो कलर से वाटर कलर कर देंगे। देखो, अब एक हाथी को येलो कलर किया, अब दूसरे हाथी को मैंने ब्लू कलर किया है। आप चाहो तो आपका फेवरेट कलर भी ले सकते हो। बस आपका फेवरेट कलर क्या है मुझे कमेंट में जरूर बताना। और ब्लू वाले हाथी को मैंने थोड़ा और डेकोरेटिव बनाने के लिए, लुक एनहांस करने के लिए डेकोरेट किया है येलो कलर से। और येलो वाला हाथी को मैंने उसके अपोजिट कलर से एनहांस किया है। अरे वाह, अब तो देखो मैं डिजाइन बना रही हूँ। आप इस डिजाइन को व्हाइटनेस से भी कर सकते हो, करेक्शन पेन से, या फिर व्हाइट वाटर कलर से भी। अब छुटके क्या करेंगे? अभी ना हम एक लोटस का कटआउट करेंगे। देखो मैं लोटस बना रही हूँ। देखो बन गया ना लोटस। अब लोटस कौन से कलर का होता है? पिंक कलर का ना, तो हम उस पे पिंक कलर के वाटर अरे कलर से हाथी पेंट के कर ऊपर देंगे। वो भी तो गाना है, चल चल मेरे हाथी और उसके पत्ते ग्रीन कलर के मेरा होते हैं। प्यारा साथी। हमने फ्लावर लिया है, ग्रीन कलर लिया है। और फिर से हमने जैसे एलिफेंट में डेकोरेट किया था वैसे आप गोल्डन कलर से करना ताकि लुक एनहांस होगा। हाथी राजा कहाँ चले, सुनहला अरे वाह, छुटकी तो कितना प्यारा है। हाथी राजा कहाँ अभी क्या कर रही हो? सुनहला अभी मैंने लिया है डबल सेलो टेप। मेरे घर भी आओ ना, देखा कितना इजी है ना। खाओ ना, मेरे अब मैं ये हॉट ग्लू गन से चिपका रही हूँ। हलवा पूरी खाओ सारे एज पे चिपकाएंगे, सारे कॉर्नर पे। कुर्सी बोली चटर एक पे लिखेंगे शुभ, एक पे लिखेंगे लाभ, शुभ लाभ।